वालेकुम। तो आज का मेरा न्यू व्लॉग स्टार्ट होने वाला है, वो बहुत फंडास से होने वाला है। यहाँ पे हमारे दोस्त भी खड़े हैं, ये देखो कुछ दो दोस्त हैं यहाँ पे, ये सारे बच्चे भी खड़े हैं। माशाल्लाह से आप लोग वीडियो पूरी देखना, लाइक और सब्सक्राइब करना, सपोर्ट भी करना। अब यहाँ मेरा दोस्त है, वो शायरी सुनाने वाला है, कह रहा है मैं शायरी सुनाऊंगा, तो इसके साथ में ये क्या है, ये वीडियो में नहीं करते बातें। माशाल्लाह मौसम भी अभी अच्छा हो रहा है। क्यों नहीं शायरी में बोलूंगा, कुछ किससे बोलूंगा, आवाज तो निकालो यार, सिंधी में बात करो यार, उर्दू में या जो ही करो। मुझे नहीं आती सिंधी, घटाती है कुछ उर्दू में घटाती क्या करें। गरीब फारूक शहर, गरीब माशूक शहर कौन था? गरीब माशूक नहीं, समीशर वो अमेरिका में नहीं आई थी, उससे मैंने बहुत उसको गुजारिश की, मैंने उससे शादी करो, नहीं आवाज नहीं आ रही। इधर से खड़े आ जाए, इधर से क्यों खड़े? नहीं यहाँ पे सूरज आएगा ना, अमेरिका आई थोड़ी। एक मिनट ये भाई नहीं जाए, हमारे को शो नहीं कर रहा। हाँ इसको छोड़ो तुम, ये शायरी क्या होता है वो, शायरी या गाना पता है इसको, कहने में नहीं आता, आप जानते हैं यार। सॉन्ग पक्की बात है, बोलेगा मैं भी। अब यहाँ पे सारे बच्चे खड़े हैं माशाल्लाह, आप विषय ये शायरी सुनाएगा, शायरी सुनाएगा। यहाँ पे खड़े हो जाओ तो शायरी तुम दे स्टार्ट करो। आवाज बोलो, भाई उर्दू में बना है। तो ये मेरा भाई साग ने चार सड़ी ना बोल बता नहीं, जलाल जाने यारो खड़ो, जलाल जाने यारो उर्दू में हो जाता है यहाँ पे। सिंधी सिंगर है ना, सिंधी सिंगर है, वो सिंगर है, वो आती नहीं है, आती है पर बोलता नहीं है। अच्छा कैसे ये देखो ये सॉन्ग गाते हैं, हमेशा गाते हैं, क्यों गाए ऐसा, तो मान लो को मर जाए तो फिर हमारे को उठा के लेके चले जाए तो फिर क्या? नहीं कुछ नहीं होगा क्या, हमने क्रीम लगाई थी, बहुत सुना हो गया नहीं हमें, मुझे इस मजा ले गया थी गाड़ पड़ गया। इसका कितना पैसा लेगा? ये हमें दो बस, ये हमें दे दो। क्यों? अरे समीला वो पहले वीडियो में आपने कहा था वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेगा, उसको हम क्या देंगे? मोबाइल, और पहले को हमने दी भी थी है ना, अब किसको देगा जो लाइक करेगा? ये मोबाइल है, देखा है मोबाइल, देखा है कौन सी मोबाइल है? इसको छोड़ो यार, टेक्नो माशाल्लाह मोबाइल चाहिए। यहाँ पे फकीर है यार, यहाँ पे क्या चाहिए तुम्हें? यार इसको करो तो लाइक सब्सक्राइब करें, कैसे कोई लोग रहते हैं? ठीक है वीडियो को मेरे को फर्स्ट वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और कमेंट भी करें। मेरा ये फर्स्ट बोल जाता हूँ ओके। अच्छा न्यू व्लॉग है यार, मेरे को लाइक और सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, कमेंट करो, तो मैं अगला वीडियो करूँगा। फर्स्ट व्लॉग है सब मेरा, तो अभी मैं जाता हूँ घर, फिर नहा धो के शाम को मैं व्लॉग बनाऊंगा। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब।